हेलो गाइस, वेलकम टू गुड मोबाइल रिपेयरिंग। तो गाइस, आज हमारे पास है वीवो का फ़ोन वीवो 91 जो कि चार्जिंग नहीं हो रहा है। ये सेम मैं जो विरोध करता था ऐसा वो सुशांत अपने पास करता था, वो बिल्कुल काम चौकता था, उसका पहले करता था, अपना नहीं करता था। ताकि कोई इसको भी तकलीफ होगी तो उसको निकाल देता। इसको हम पहले खोल लेते हैं। उसको भी कोई इमरजेंसी आ गया, नहीं हुआ काम, क्योंकि इससे एक्सपर्ट है सुशांत से, परसों से इसके पास एक्सपर्ट है। सुशांत थोड़ा अंगूठा छापे, झूठ बोलने में अंगूठा छापे, ये लोग कैसे भी संभाल लेंगे इसका, और बार बार भेजना अच्छा नहीं मेरे हिसाब से। वहाँ पे एक बार मैनेजर लोग गए तो मैनेजर लोग चला लेंगे, एक खुद बैठेगा तो नहीं चलाएगा, वो भी है। आप लोगों को सोचना चाहिए। कनेक्टर को रिप्लेस करेंगे। करते हैं स्टार्ट। पहले फ्लक्स पेस्ट लगाएंगे चारों तरफ, फिर ब्लोअर की हीटिंग ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, टेम्परेचर 300 के आसपास होना चाहिए। ये आसानी से निकल जाता है। इस पर शोल्डर पेस्ट लगा के क्लीन कर लेंगे अच्छे से आयरन से। मैंने शोल्डर पेस्ट लगा लिया मैकेनिक का, आपके पास जो कोई भी हो वो लगाएं, मेरे पास मैकेनिक का है। फिर एसीटोन से क्लीन कर लें। याद रखें, जितना क्लीन करेंगे उतना अच्छा बैठेगा कनेक्टर। टी शोल्डर वायर से चारों तरफ का सोल्डरिंग निकाल लें, इससे कनेक्टर बैठता है प्रॉपर। थोड़ा कनेक्टर पे शोल्डर पेस्ट लगा के इसको थोड़ा डार्क कर लें ताकि वो पकड़ ले मजबूती से। हमारा कनेक्टर लग चुका है। बस ट्रैक ज्वाइंट कर लें आपस में। ये क्या एक नहीं है ना, घरों में ऐसा ये एक वाला था ना, उसका काला हो गया, आगे क्लीन कर लें ब्रश से चारों तरफ सोल्डरिंग कर दें ताकि मजबूती रहे। कनेक्टर लग चुका है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।